लिधौरा क्षेत्र के तालाब में लगातार तेज बारिश के चलते 9 लोग बुरी तरह फंस गए थे। तालाब के बीचों बीच टापू में फंसे थे 9 लोग। आरएफ और पुलिस की टीम ने 9 लोगों को रेस्क्यू कर सुरक्षित तालाब से बाहर निकाल लिया है। आपको बता दें, तालाब के बीच में टापू पर फंसे थे ये 9 लोग। रात 11 बजे से सुबह 6 बजे तक चला रेस्क्यू। बड़ी मुश्किल के बाद लिधौरा तालाब में फंसे 9 लोगों रेस्क्यू कर सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया है। बीते रोज लिधौरा क्षेत्र के तालाब में लगातार तेज बारिश के चलते 9 लोग बुरी तरह फंस गए थे। तालाब के बीचों बीच टापू में फंसे थे 9 लोग। आरएफ और पुलिस की टीम ने 9 लोगों को रेस्क्यू कर सुरक्षित तालाब से बाहर निकाल लिया है। आपको बता दें, तालाब के बीच में टापू पर फंसे थे ये 9 लोग। रात 11 बजे से सुबह 6 बजे तक चला रेस्क्यू। बड़ी मुश्किल के बाद लिधौरा तालाब में फंसे 9 लोगों रेस्क्यू कर सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया है।